अब मुझे इजाज़त होनी चाहिए ना, ये कह लेना चाहिए ना कि कोई शख्स कहे मेरा नमाज में दिल नहीं लगता, तो मैं उसे कहूँ कि तू रब से डरता ही नहीं असल में। अगर तू डरे तो लफ्ज़ ही ना अदा करे। अल्लाह ने बुलाया और तू आया ही नहीं। जिस बंदे को यकीन हो ना मैंने रब से मिलना है, उसी की तरफ जाना है, उसके लिए ना नमाज मुश्किल है ना सब्र मुश्किल है। उसके लिए दोनों चीज़ें आसान हो जाती हैं। शर्त ये है कि शौक़ हो तेरे अंदर रब से मुलाकात का। जो तुम्हारी मदद तुम्हारी इबादत करेगी ना, जो मुसल्ला तुम्हारी मदद करेगा, वो कोई और नहीं कर सकता।